है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते ये सत्य रवि सोम। मैं सुरपुर नभ से मुख मोड़ूंगा, हे कृष्ण मैं दुर्योधन को नहीं छोड़ूंगा। रश्मि रथी की इन पंक्तियों से शुरू करूंगी अपनी कविता अंतिम मित्र। एक युग में ऐसा विध्वंस हुआ, संपूर्ण कुल का ध्वंस हुआ। विनाश की आंधियां घुलती जाती थी, कोई काली छप्पर वाली थी, मुंडों को काटती जाती थी। और सत्य है घर के भेदी ने ही लंका को ढाया था। आस्तीन के सर्प थे वो, जिन्होंने अपनों पर शस्त्रों का डंका बजाया था। बनवाहिनी कर्ण और पार्थ टकराते थे, फूटते थे और फिर ज्वालामुखी बन जाते थे। और रथ के चक्के के चक्कर ने कर्ण को काल ने घेरा था। छट गया तेजस चहु ओर, बस काला घना अंधेरा था। रक्त नीर में लिपटे कर्ण पीढ़ा से कराते हैं, अंतिम संदेश सुनाने को दुर्योधन को बुलवाते हैं। विद्युत पे सवार दुर्योधन युद्ध चीरते चले आते हैं, और मित्र की ये दशा देख घुटनों पे वे गिर जाते हैं। और ऐसे दृश्य अत्यंत दुर्लभ होते हैं। मृत्यु बैठी हो फन फैलाए, और यहां मित्र गले लग रोते हैं। हे सखा तुम ही से है ये तुच्छ कर्ण, तुम्हारा ही सरमाया है। तुम्हारे कारण ही तो रण में वीर कर्ण बन पाया है। विश्व विरुद्ध था मेरे, सभी ने मेरे कौशल पर विराम लगाया था। जाति पूछते थे मेरी, कुल पर प्रश्न उठाया था। मैं एक था, मैं अकेला था, मुझे नीचता की ओर ढकेला था। सियारों के झुंड में बस एक सिंह दहाड़ा था। आवाज उठाई मेरे हक में, बस वही मेरा सहारा था। तुम्ही ने तो माथे मेरे मुकुट सजाया है, तुम्ही ने तो माथे मेरे मुकुट सजाया है। चरणों की धूल को तुमने तिलक बनाया है, और अंगराज का अंग अंग समर्पित तुम्हें हो जाएगा। तुम्हारा ये ऋण ये दास जन्मों जन्मों तक चुकाएगा। मरण से अभय हूं फिर भी मैं पछताऊंगा, मरण से अभय हूं फिर भी मैं पछताऊंगा। अपने नैनों से तुम्हारा राज्य अभिषेक देख ना पाऊंगा। हे सूर्यपुत्र तुम मात्र मित्र नहीं, तुम मेरे प्राण हो। इस बात से अनजान हो तुम कुरवंशियों की शान हो। और मुझ भागे को तो ना कोई सुहाता था, ना समझ कहकर मुझे कोई समझ ना पाता था। अहो भाग्य है मेरे, तुम संग जीवन बिता मैं पाया हूं। हार गया हूं सभी ओर से, बस दोस्ती निभा मैं पाया हूं। निश्चिंत रहो बंधु, तुम्हारी मृत्यु व्यर्थ न जाएगी। ये अंतिम यथार्थ मित्रता है, इतिहास में दर्ज हो जाएगी। दूसरी कविता का शीर्षक है वरदान दो। शुरू करूंगी अमृता प्रीतम की कुछ पंक्तियों के साथ। अज अखा वारिस शानो तू विच कबरा विचो बोल, अज मजारे इश्क दा एक होर वर्का खोल। एक रोई सी ती पंजाब दी तू लिख लिख वारे वैन, अज लखा रोंदियां फिरदियां तंड वारिस शानो गैन। कविता का शीर्षक है वरदान दो। हे पौरुष, अब से हर देवी को ये वरदान हो, अब से हर देवी शील पत्थर पाषाण हो। तुम्हें आरियों कुल्हाड़ियों से फोड़ा जाए, और तुम्हारी बची कुची हिम्मत को कुल्हाड़ियों से तोड़ा जाए। तुम्हारे ये अंश कंकड़ पत्थर, इनको भी ना आराम मिले, मिट्टी में मसल मिसल कर ही विराम मिले। पुरुष को उत्तम बनाने में तुम्हें ही तराश आ जाए, और टकटकी लगाकर देखो तुम, सितम तुम पर बेतहाश आ जाए। कुछ इस प्रकार से हो श्रृंगार तुम्हारा, मौन और अविरल बहती अश्रुधारा। काल कोठरी की कालिख भरी तुम्हारी आंखें, लाशें पड़ी हो सरते सपनों की, और हाथ बने सूखी शाखें।
तो हे पौरुष, अब से हर देवी को ये वरदान हो, क्योंकि मैं नहीं चाहती देवी बस कहने के लिए महान हो। ऊब चुकी हूं मोमबत्तियों से जलती चिताएं देखकर, और हार चुकी हूं निहत्ती देवी की व्यथाएं देखकर। हमने ही छीने हैं देवी से उसके खड़ग, ढाल और भाला, और वार कर स्त्री पर हमने सृष्टि को उजाड़ डाला। अब असुर विकृति पर है ये विश्व, तो हमें ये विषमंथन से निकला हलाहल पीना ही होगा, हमें यूं पाषाण बन जीना ही होगा, क्योंकि कुकर्म और कुधर्म में पल रहा है आज का मानव। धिक्कार है, ये मानव नहीं, ये है परम दानव। ये मानुष जो अपने पौरुष में विलीन है, भूल चुका है कि स्वयं शिव शक्ति के अधीन है। ये सौम्य गौरी जब काली छप्पर वाली बन जाएगी, मूली समान मुंडों को काटती जाएगी। प्यास बुझेगी उसके पापियों के रक्तपान से, तू क्यों देता है न्योता विनाश को। बात सुन मेरी ध्यान से। अब से नारी का सम्मान तेरा परम कर्म होगा, और इसके सपनों को देना उड़ान तेरा परम धर्म होगा। तू जो चले इस पथ पर तो पर्वत देंगे रास्ते, आसमान झुक जाएंगे। तू जो होगा कभी विफल तो सारथी भगवान बन जाएंगे। और अगर नारी है रूप देवी का, तो तुझे परिचय राम का देना होगा, मर्यादा में रहना होगा। तो हे पौरुष, अब से किसी देवी को ना ये वरदान हो, अब से कोई देवी शील पत्थर ना पाषाण हो। आई गिरिनंदिनी नंदतु वेदिनी विश्व विनोदिनी नंदनुते, श्री अरविंद शिरोध निवासिनी विष्णु विलासिनी जिष्णु सुते। थैंक यू सो मच।